अरे चिंकी तुम पढ़ाई के समय सो रही हो? नहीं मम्मी, देखो इसे बोलते हैं खो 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 खो। अच्छा मम्मी वो को, अच्छा हाँ मम्मी वो कौवा वाला को जिसकी 2 टंगरी होती है। अच्छा मम्मी ठीक है, उसको मैं आज पकड़ के लाऊंगी। चिंकी तुम्हारे सब नखरे, चुपचाप इसको लिखो खो खो। अच्छा मम्मी खरगोश वो वाला ना जो बहुत जो तेज चलता है। चिंकी तुम्हारा नाटक बहुत हुआ, चुपचाप। ओहो मम्मी मेरे से नहीं हो पाएगा मम्मी। चिंकी तब तो तुम इस बार पक्का परीक्षा में फेल होगी। ओहो मेरी गुड़िया तुम क्या करती रहती हो? अरे पापा ये देखो, ये मम्मी की फोटो बनाई। अरे गुड़िया ये तो बहुत अच्छा है, चलो इसको छोड़ो, खाना बनाते हैं। ये लो आज मैंने बनाया खाना, अब बताओ कैसा है? अरे वाह पापा सच में ये तो बहुत अच्छा है। अरे इनसे बोलो वीडियो को लाइक करें। चलो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना।